इस वाली स्प्राइट दे दो। काश थोड़े पैसे और होते तो चिप्स भी खरीद लेती। अरे भाई एक चिप्स देना। एक्सक्यूज मी भैया, क्या मैं थोड़ी सी चिप्स ले सकती हूँ? हाँ हाँ लो ना। थैंक यू भैया। क्या मैं भी थोड़ा स्प्राइट पी सकता हूँ क्या? इसके बाद जो हुआ उसे देखने से पहले रुक जा बेटा। आज तेरी पूरी इच्छा होगी। कमेंट में जय माता रानी लिखकर चैनल को लाइक करें कि सब्सक्राइब करें। सॉरी भैया, ये तो झूठी हो गई। मैं गिरा होया बंदा जमा नीच बल्ली है।